हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताऊंगी हाउ टू रिड्यूस अ किचन चिमनी नॉइज। बहुत से लोग यूट्यूब पर सर्च कर रहे थे दैट माय किचन चिमनी इज मेकिंग नॉइज, माय किचन चिमनी साउंड प्रॉब्लम, ऐसे ऐसे लोग सर्च कर रहे थे। तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बना दूं। तो मैं आपको आज 9 प्रैक्टिकल वेज बताऊंगी जिससे आप किचन चिमनी की नॉइज को कम कर सकते हैं। तो कुछ टिप्स आपको किचन चिमनी खरीदने से पहले आप फॉलो कर सकते हैं एंड कुछ टिप्स ऐसे मिलेंगे आपको जो किचन चिमनी अगर आपने खरीद ली है तो आप नॉइज रिडक्शन कैसे कर सकते हैं। हाय, मैं हूँ तृप्ति गुप्ता प्राइड इंडिया चैनल से, जहाँ पर होम किचन एंड बियरेबल गैजेट से रिलेटेड ऑनेस्ट रिव्यूज एंड रियल इन्फॉर्मेशन पाने के लिए डिफरेंट शोरूम्स पर विजिट करती हूँ। prideandbeer.com मेरी एक वेबसाइट भी है जो मैं लास्ट 4 and 5 ईयर्स से चला रही हूँ, जिसका बायर्स एक्सपीरियंस इस चैनल पर शेयर करती हूँ। सो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जिससे मैं ज्यादा से ज्यादा आपको लाइव डेमोज दिखा पाऊँ और प्रोडक्ट का एडवांटेज और डिसएडवांटेज सब कुछ सच सच आपके साथ शेयर कर पाऊँ। फर्स्ट नंबर पे बताती हूँ आपको, ये बहुत इफेक्टिव तरीका है नॉइस रिडक्शन का, जो कि है चिमनी फिल्टर्स क्लीनिंग। मतलब चिमनी की ओवरऑल क्लीनिंग को हटा दूं अगर मैं, तो चिमनी के जो फिल्टर्स होते हैं उनकी क्लीनिंग बहुत ज्यादा जरूरी होती है। तो चिमनी के जो फिल्टर्स लगे होते हैं वो आपके किचन के स्मोक और ऑयल और ग्रीस को एब्जॉर्ब करते हैं जब आप खाना बनाते होते हैं। तो इस तरीके से जब एब्जॉर्ब करते हैं तो फिल्टर्स में जाके आपकी जो है सारे ऑयल और ये ग्रीस चिपक जाता है जाकर। तो अगर वो आप टाइम टू टाइम इसको क्लीन नहीं करेंगे तो होगा क्या, आपकी नॉइज जो है नॉइज बढ़ जाएगी, मतलब बढ़ती चली जाएगी। तो आपको फिल्टर्स को क्लीन करना है मतलब टाइम टू टाइम। तो ये अपने अपने अकॉर्डिंग होता है। मुझे लगता है आपको 15 दिन में एक बार बेफिल फिल्टर्स या जो भी फिल्टर्स आपके लगे हैं उनको क्लीन करना चाहिए। चाहे आपकी कोई सी भी चिमनी हो, मैनुअल चिमनी हो, ऑटो क्लीन हो। ऑटो क्लीन में लोग ज्यादा फ्री हो जाते हैं कि मैं क्लीन ना करूं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। मैनुअल चिमनी में तो लोग करते ही हैं क्लीन, लेकिन अगर आपकी ऑटो क्लीन भी चिमनी है तो आपको करना चाहिए क्लीन। एंड मैं आपको बता दूं, फिल्टर्स के साथ साथ फैन ब्लेड्स में जो क्लॉकिंग हो जाती है वो भी आपको क्लीन रखनी चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि चिमनी का इंटीरियर पार्ट आपको बिल्कुल क्लीन रखना है, ठीक है। तो इससे आपकी नॉइस रिडक्शन हो जाएगी। चिमनी का बाहरी पार्ट जो होता है वो तो क्लीन होता ही है, लेकिन इंटरनल पार्ट इंक्लूडिंग बेफर फिल्टर्स, फैन ब्लेड सब कुछ क्लीन करना है। तो बेफर फिल्टर्स जो होते हैं वो घर पर भी क्लीन हो जाते हैं, और इंटरनल पार्ट्स में अगर फैन ब्लेड वगैरह में क्लॉगिंग हो रही है तो आप एक बार जाकर जो है सर्विस टीम को कॉल करके उनको बुला सकते हैं। और अगर आपको नॉइज ज्यादा लग रही है तो आप सबसे पहला काम ये कर सकते हैं, बेफर फिल्टर्स खुद से साफ कर सकते हैं। और इंटरनल पार्ट में अगर कोई भी दिक्कत आ रही है जिसको आप खुद से क्लीन नहीं कर पा रहे हैं तो आप सर्विसिंग टीम को आप बुला सकते हैं, उनसे क्लीन करवा सकते हैं। तो ये सबसे इफेक्टिव है जिसको लोग ध्यान नहीं देते हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि नॉइज रिडक्शन आपको चाहिए। ज्यादा नॉइज हो रही है तो पहली बात तो ऐसा होने मत दीजिए कि ज्यादा नॉइज हो रही है तब आप ये क्लीन करें। आप क्लीन करते चलिए, तब आपकी नॉइज आपको नहीं मिलेगी। और अगर आपकी नॉइज हो रही है तो सबसे पहले वाला पॉइंट आप ये फॉलो कीजिए। एंड ये जो फर्स्ट पॉइंट था वो तो इसके लिए था जिन लोगों ने चिमनी खरीद ली है उनके लिए था। एंड जो मेरा सेकंड वाला पॉइंट है वो इस पर है कि अगर आपने अभी तक चिमनी नहीं खरीदी है तो आप एक ऐसी चिमनी खरीदिए जिसमें क्वाइट वाला मोटर हो। क्वाइट वाला मोटर से मतलब मेरा ब्रशलेस मोटर से है। ब्रशलेस मोटर जो होते हैं उनमें ब्रशेस नहीं होते हैं, ट्रेडिशनल मोटर्स होते हैं उनमें ब्रशेस होते हैं, और जब वो ब्रशेस चलते हैं तो आपको नॉइज ज्यादा मिलती है। तो अगर आपने अभी तक किचन चिमनी नहीं खरीदी है तो आपको जो है एक ब्रशलेस मोटर में इन्वेस्ट करना चाहिए जिनमें ब्रश नहीं होते हैं, ब्रशेस नहीं होते हैं। ब्रशलेस का मतलब ही है ब्रशेस नहीं होते हैं। तो ब्रशलेस मोटर्स जो होते हैं वो नॉइज कम करते हैं ट्रेडिशनल मोटर्स से। ट्रेडिशनल मोटर्स में आपको ब्रशेस मिलेंगे और ब्रशलेस मोटर में आपको ब्रशेस नहीं मिलेंगे। तो ऑब्वियस सी बात है, ब्रशेस जब नहीं होंगे तो नॉइज भी आपको नहीं मिलेगी। ब्रशलेस मोटर्स जो होते हैं वो क्वाइट ऑपरेशंस करते हैं। तो ये चिमनी खरीदने जा रहे हैं तो उसके लिए एक पॉइंट है। एंड पहला वाला पॉइंट था वो था कि आपने चिमनी खरीद ली है। तो थर्ड पॉइंट की तो ये मेरा थर्ड पॉइंट उन लोगों के लिए जिन्होंने ऑलरेडी चिमनी खरीद रखी है। तो उन लोगों के लिए मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप एक आइसोलेटर, वाइब्रेशन आइसोलेटर इंस्टॉल कर सकते हैं। होता क्या है, मोटर और फैन की जो वाइब्रेशन होती है उन दोनों की वाइब्रेशन की जो नॉइज होती है कंट्रीब्यूट होकर ज्यादा नॉइज आ जाती है। तो आप मोटर और फैन की जो वाइब्रेशन की नॉइज जो कंट्रीब्यूट होकर आपको ज्यादा नॉइज सुनाई पड़ती है उसके, तो ये वाइब्रेशन आइसोलेटर्स जो होते हैं वो सिलिकॉन, ये रबर और सिलिकॉन पैड्स जो हैं, जो मैं वाइब्रेशन आइसोलेटर बोल रही हूँ, ये आप चिमनी के मिडिल में
इंस्टॉल कर सकते हैं। इससे होगा क्या, इंस्टॉल करेंगे आप चिमनी के मिडिल में तो जो भी मोटर और फैन की वाइब्रेशन की जो नॉइस है वो एब्जॉर्ब कर लेंगे, जिससे आपको उतनी नॉइस से परेशानी नहीं होगी। तो ये भी एक काफी अच्छा ऑप्शन है। अब मैं बात कर लेती हूँ नंबर 4 पॉइंट की, उन लोगों के लिए है जिन्होंने अभी किचन चिमनी नहीं खरीदी है। तो अगर आप एक किचन चिमनी खरीदने जा रहे हैं तो मेरी एडवाइस आपको ये है कि आप 58 डीबी या उससे नीचे, आइडियल नॉर्मली सब अच्छे ब्रांड्स की चिमनीज में आपको 58 डीबी ही नॉइज मिलेगी। 58 डीबी या फिर उससे नीचे आपको 49 डीबी या समथिंग 48 डीबी मिल रही है तो आप लीजिए। 58 डीबी से ऊपर बिल्कुल मत बढ़िए अगर आपको नॉइज से बहुत प्रॉब्लम होती है। 58 डीबी से 59 डीबी भी मत जाइए, 60 डीबी भी मत जाइए। मैं ऐसा रिकमेंड करूंगी, बिकॉज कई कई लोग बोल देते हैं 60 डीबी तक, लेकिन वो आप नॉइस, अगर आप खाना बनाते टाइम जो है नॉइस से इरिटेट होंगे तो आप कैसे अच्छे से खाना बना पाएंगे। तो ये मेरा काफी रिसर्च वाला पॉइंट है, क्योंकि पिछले 5 सालों से मैं मेरी रिकमेंड की हुई चिमनी जो है लोग खरीद रहे हैं मेरी वेबसाइट से, तो मुझे काफी अच्छा खासा एक्सपीरियंस है हर चीज को लेकर। अब मैं बात करती हूँ मेरे 5th पॉइंट की। आपको एक इंसुलेटेड डक्ट चूज करना चाहिए। उससे होगा क्या कि आपका अगर इंसुलेटेड डक्ट होगा तो उससे नॉइस कम आएगी। डक्ट में एक लेयर अगर ऐड हो जाएगी इंसुलेशन की तो उससे आपकी नॉइस बहुत कम हो जाएगी। मैं 6th पॉइंट के बारे में बात कर रही हूँ, तो इसमें आपको बताना चाहती हूँ कि आपकी किचन चिमनी में जो फैन स्पीड है उसको चेंज करने का आपको ऑप्शन मिलता है। तो आप अपनी फैन स्पीड को लो करके देख सकते हैं। अगर आपको दिक्कत नहीं है तो अगर आप अपनी लो फैन स्पीड करेंगे तो उससे क्या होगा, आपकी किचन चिमनी की नॉइज भी रिड्यूस होगी। तो आप अपने अकॉर्डिंग फैन की जो स्पीड है वो चेंज करके देखते रहिए कहाँ पर सही हो रही है, और इससे आप एक फायदा उठा सकते हैं कि आपको नॉइज का इरिटेशन बिल्कुल भी नहीं होगा, यानी कि वो आपको कम हो जाएगा। मैं 7 पॉइंट के बारे में बात कर रही हूँ। 7 पॉइंट पे बात करूँ तो आपको एक चिमनी के इंस्टॉलेशन के लिए प्रोफेशनल्स को ही चूज करना चाहिए इंस्टॉलेशन के लिए। कई बार लोग लोकल लोगों को चूज कर लेते हैं तो चिमनी की इम्प्रॉपर इंस्टॉलेशन भी जो है वो नॉइस को बढ़ा देती है, वो अच्छे से इंस्टॉल नहीं करते हैं, डक्ट वर्क उनका अच्छा नहीं होगा, प्रॉपर इंस्टॉलिंग नहीं होगी, तो इससे नॉइज आपकी बढ़ जाएगी। यानी कि आपको हमेशा चिमनी को इंस्टॉल करने के लिए एक प्रोफेशनल्स को ही हायर करना चाहिए, चूज करना चाहिए। ऑनलाइन आप खरीदते हैं तो जनरली ऑनलाइन प्रोडक्ट्स और अप्लायंसेज मैं अपने घर के लिए खरीदती हूँ, तो लोकल से तो नहीं होती है, इंस्टॉलेशन के लिए आ जाते हैं, जनरली फ्री ही होता है। लेकिन चिमनी में कुछ जगह इंस्टॉलेशन फ्री होता है, कुछ जगह कई टाइम नहीं होता है। तो अगर आप ऑफलाइन भी खरीद रहे हैं तो वहाँ शॉप पर बात कर लीजिए कि आपको एक प्रॉपर इंस्टॉलेशन के लिए प्रोफेशनल्स ही आए आपको चिमनी के इंस्टॉलेशन के लिए, क्योंकि अगर आप ऐसे ही किसी से भी करवा लेंगे तो इम्प्रॉपर इंस्टॉलेशन से भी नॉइज बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। मैं मेरे ईयर्थ पॉइंट के बारे में बात करती हूँ। ईयर्थ पॉइंट पे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कुछ किचन चिमनीज जो है वो एड ऑन एक्सेसरीज देती हैं, साइलेंसर वगैरह, तो वो आप ऑप्शन एक चूज कर सकते हैं, पहले से ही देती हैं। तो वो एक्सेसरीज या एड ऑन्स को आप कंसीडर करके अपनी नॉइस को रिड्यूस कर सकते हैं। मैं मेरे 9th पॉइंट की बात करती हूँ, तो 9th में पॉइंट, ये लास्ट पॉइंट है, इसमें मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपकी किचन चिमनी जो है उससे स्टोव की डिस्टेंस जो है वो प्रॉपर होनी चाहिए। अगर थोड़ी भी कम रह गई या कुछ हो गया तो एयर फ्लो जो है आपका जो निकलेगा उसमें से धुआं वगैरह जो भी, उससे ज्यादा नॉइस होगी। और नॉइस के अलावा भी अगर किचन चिमनी की जो है डिस्टेंस आपके कुकटॉप से प्रॉपर नहीं है तो वो आपके लिए रिस्क का भी काम रिस्की भी हो सकती है कि आग वगैरह लगने का, तो एक प्रॉपर डिस्टेंस होनी चाहिए। तो इंस्टॉलेशन वाले आएंगे वो आपको बताएंगे। तो अगर इंस्टॉलेशन प्रोफेशनल आएंगे तो अच्छी बात है, तो उनसे आप एक बार पूछ भी सकते हैं कि किचन चिमनी से कुकटॉप का ये कितनी डिस्टेंस है, कितने का डिस्टेंस जा रहा है। तो प्रॉपरली आप अगर माइंड में ये पॉइंट्स रखेंगे तो अच्छा रहेगा, आपकी नॉइस भी कम रहेगी, और लास्ट वाला पॉइंट तो रिस्की भी है तो उसके लिए भी काफी अच्छा रहेगा। तो ये बोनस पॉइंट है, 10th पॉइंट है जो मैं इंक्लूड करना भूल गई थी। अगर आपको नॉइस से ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम रहता है तो आप साइलेंट चिमनीज चूज कीजिए। साइलेंट चिमनीज साइलेंट नाम से आ रही हैं, तो साइलेंट यानी कि उनका फोकस अदर टेक्नोलॉजीज के साथ साथ इस पर है कि मुझे ज़्यादा आवाज़ इस चिमनी में नहीं करनी है, जो सिर्फ और सिर्फ इलिका ब्रांड में ही मिलेगी और किसी ब्रांड में अभी तक
ऑफलाइन ऑनलाइन मैंने नहीं देखा, सिर्फ और सिर्फ एलिका की साइलेंट चिमनी साइलेंट नाम से आती है, कोई अदर ब्रांड आपको साइलेंट चिमनी नहीं देता है। तो यस, दिस इज द बोनस पॉइंट जो मैं इंक्लूड करना भूल गई थी। तो एलिका की साइलेंट चिमनीज आप देख सकते हैं। ये 9 पॉइंट्स थे जो मैंने आपको काफी इजी वे में बता दिए, प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस हैं। और कुछ पॉइंट्स जैसा कि मैंने पहले बोला था, किचन चिमनी खरीदने से पहले आप कंसीडर कर सकते हैं, एंड कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो किचन चिमनी आपने ले ली है तब आप कंसीडर कर सकते हैं। तो इन 9 पॉइंट्स में सब कुछ मैंने कवर कर दिया है। काफी अच्छा खासा रिसर्च और आउटडोर शूट करने के बाद मुझे ऐसी इंफॉर्मेशनल अच्छी नॉलेज मिलती है। तो यस, इस वीडियो को ज्यादा नहीं बढ़ाती हूँ, काफी प्रैक्टिकल मैंने बता दिया है। रिव्यूज के साथ साथ मैं उन प्रोडक्ट्स और गैजेट्स की इंफॉर्मेशन भी आपको देती हूँ, ये बताती हूँ कि कौन सा प्रोडक्ट सही है, किसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, किसमें नहीं, और आपकी जो प्रोडक्ट से अप्लायंस से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको भी इंफॉर्मेशनल वीडियोस निकाल के सॉल्व करती हूँ। तो अगर आपको इस चैनल से हेल्प मिलती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं इस चैनल को।